मैं मुकेश कुमार स्ट्रीट डॉग हेल्प केयर से। मैं खड़ा हूँ इस टाइम पर रंजीत नगर के आरोग्य मंदिर पर, जो सरकारी डिस्पेंसरी हुआ करती थी, जिसका बीजेपी सरकार ने नाम चेंज कर दिया है। यहाँ पे देखो पेशेंटों की भीड़ लगी हुई है। डिस्पेंसरी का समय सुबह 8 बजे से 2 बजे तक का है, रविवार बंद। अभी तक कोई डॉक्टर कोई वो आया नहीं है यहाँ पर। अब देख लीजिए प्लीज़ भाइयों।